तो हेलो गाइस, मैं एक नया ट्रिक लेकर आ चुका हूँ। तो अगर टीडीएम में अगर गोली करते करते तुम्हारा गोली ख़त्म हो जाए, तो भाई ऐसे गोली जब ख़त्म हो जाए तो तुम अपने गन को नीचे फेंक दो। पहले फेंक दो, पहले फेंक दो, उसके बाद उठा लो। देखो भाई 180 गोली फिर से रिलोड होगी। तो ऐसे ही तुम बहुत बंदे पिला सकते हो। तो यही था ट्रिक। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कुछ कर देना। वो भी जल्दी, मुझे कहीं पर जाना है, बहुत ज़रूरी है मुझे। तो यार बाय बाय।